वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू. वेलकम यू ऑल इन क्लास 11 इकोनॉमिक्स. सो एज यू ऑलरेडी नो दैट वी हैव कंप्लीटेड होल सिलेबस ऑफ इकोनॉमिक्स. दैट इज वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड अबाउट द व्हाट इज माइक्रो इकोनॉमिक्स एज वेल एज द चैप्टर्स व्हिच इज रिलेटेड टू द स्टैटिस्टिक्स फॉर इकोनॉमिक्स. ओके, सो फ्रॉम द प्रीवियस फ्यू क्लासेस वी वर कंटिन्यूअसली रिवाइज द चैप्टर्स. वी आर डन द न्यूमरस ऑफ द न्यूमेरिकल क्वेश्चंस व्हिच इज रिलेटेड टू द statistics for economics. We have studied again and again the chapters like the measures of the central tendency, the index number, correlation, the dispersion. So we have done the numbers of the numerical question which is related to the statistics for economics, as well as we in the online classes also we are doing the some graphical presentation of the data, textual presentation of the data, and the tabular presentation of the data. We have continuously studying all these topics. So from the previous few classes we were simultaneously studying both books, that is microeconomics as well as the statistics for economics. Okay, so from the previous few classes we have started the from the theory of demand, but we skipped that topic because we again started to solve the some numerical questions which is related to the your statistics for economics. The chapter is central tendency. This is the measures of the dispersion. Okay, so in that chapter we have discussed the different kind of calculating the standard deviation, as well as the coefficient of variation, variance, and the Lorentz curve. We have already discussed all these topic in the previous class. So once again we are moving to the your microeconomics, that is theory of demand. Okay. So in the last classes, first of all we recapitulate all the things whatever we have discussed in the previous classes. So first of all we have discussed the what is the concept of demand, what is demand. Okay, so we discussed what is the basic difference between the desire, want, and the demand. So the desire, it's a simple, a wishful thing. We want something but we don't have enough money to purchase those commodity. Okay, but this desire convert into the want, but when in that case we wish something and we are able to purchase those commodity. In the desire we want something, we desire something, but we don't have enough money to purchase those commodity. But in the want we desire all those goods, we purchase all those goods because we have enough money to purchase those commodity. Next one is demand. So demand, it simply it is the amount of the commodity which any consumer is purchased when there is available price of the those commodity and the consumer have enough money to purchase those commodity at a given period of time. Here two or three things are included except in the case of demand, but these are not included in the case of want. Okay, so here the there is available price at a prevailing price which is existing in the market and a given period of time. So any commodity which is demand, which is want by the any individual or the consumer at a given period of time and when the price of the those commodities are given, this is called the demand. Okay, so we have already discussed. Next we have discussed the what are the different kinds of demand. So we have discussed the price demand, income demand, and the cross demand. So what is the price demand? Price demand is simply it is the relation between the price and the quantity demand. So demand is the function of price of the any commodity. Demand kya hota hai? Demand kiska function hai? Price of the any commodity ka, right? Next humne padha tha income demand. So demand, it is the relation between the income of the consumer and the demand of the commodity. So demand of the commodity is totally depend upon the income of the consumer. So income is denoted by the Y, right? So when the income of the consumer increases, so automatically the demand of the any consumer is also increases. So there is a positive relation between the demand and the income of the consumer. Next we have discussed the cross demand. So cross demand is simply it is a relation between the price of the other related goods and the quantity demanded by the consumer. Okay, so demand is the function of the price of the related goods. PR is shown the price of the related goods.
So in the price of the related goods, we include two kinds of goods, like substitute goods and complementary goods, right? Substitute goods and the complementary goods. So what will the price of those come out when the price of the substitute goods increase or they decrease? So in the substitute goods, we can take the tea and coffee. So when the price of the tea increases, so what will impact on the demand of the coffee? This is the cross demand. In the complementary goods is car and petrol. Car and petrol means ki they are complement to each other. Without one, we can't use anything. Like we are not able to use the car when there is the petrol. Petrol is not given. Okay, so these all are the complementary. So what will be the when the price of the car increases or decreases? So what will impact on the demand of the petrol? This is the cross demand. कि एक का रिलेशन पढ़ते हैं, अगर एक की प्राइस में इंक्रीज और डिक्रीज हो रहा है तो कॉफी की डिमांड में इंक्रीज या डिक्रीज होगा. सेम थिंग कार एंड पेट्रोल, कि कार की अगर प्राइस इंक्रीज और डिक्रीज करी है तो पेट्रोल की डिमांड इंक्रीज होगी या डिक्रीज होगी. यही होता है आपका कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स, ये होता है आपका सब्स्टिट्यूट गुड्स, राइट. नेक्स्ट हमने पढ़ा था डिराइव डिमांड. डिराइव डिमांड क्या होता है कि इसका जो व्हेन द डिमांड ऑफ द एनी कमोडिटी टोटली डिपेंड अपॉन द डिमांड ऑफ द अदर कमोडिटी. ओके, नेक्स्ट पढ़ा था हमने डायरेक्ट डिमांड. सो व्हेन द एनी इंडिविजुअल व्हेन द डिमांड ऑफ द एनी गुड्स फॉर द डायरेक्ट सैटिस्फेक्शन ऑफ द वांट, दिस इज कॉल्ड द डायरेक्ट डिमांड. नेक्स्ट वन इज ज्वाइंट डिमांड. ज्वाइंट डिमांड मीन्स व्हेन टू और मोर देन two goods are demanded simultaneously. Okay, we are demanding the two or more than goods demand of the those commodities simultaneously. We are not demanding any goods right now and some of the goods in the later. We are demanding those goods only simultaneously, right. Next one is composite demand. So composite demand means ki the demand of the commodity which have an alternative use. जिसका क्या है, ऑल्टरनेटिव यूज है कि हम अभी या तो यूज करें या तो किसी और चीज के लिए यूज करें. हम कोई भी कमोडिटी अभी यूज करें या कमोडिटी बाद में यूज करें, तो डिमांड उन सारी कमोडिटी का जिनका क्या है, ऑल्टरनेटिव यूज होता है, राइट. नेक्स्ट हमने पढ़ा था अदर थिंग्स बींग इक्वल, दैट इज वी हैव ऑलरेडी टेकन द अजम्पशन. अदर थिंग्स बींग इक्वल मीन्स द ऑल द फैक्टर्स विच आर simply which are affecting the any demand of the commodity. So we have taken all the factors as constant. We studied only the relation between the two, or the relation between the any two factors and others factor remaining the constant, right. Next we have discussed the law of demand. So law of demand simply means that there is negative relation or the inverse relation between the price and the quantity demanded. So when the price increases, the demand of the commodity decreases. When the price decreases, the demand of the commodity increases. We have already discussed and we have also studied the demand is the function of price of the related goods, income of the consumer, taste and preference, and expectation about the price in future. So when we studied the law of demand, so we have taken the only two factors in this study and all the factors remaining the constant. So we have studied the relation between the demand and the price and others factor remaining the constant. Okay, so after that we have started the explanation of the law of demand. So explanation of the law of demand is divided into two, that is individual demand and the market demand. Okay, individual demand means the demand of the any commodity which is डिमांडेड बाय द सिंगल कंज्यूमर और द सिंगल हाउस होल्ड. कि किसी भी कमोडिटी की डिमांड हो रही है वो कौन कर रहा है, कोई भी कमोडिटी की डिमांड कौन कर रहा है, एक सिंगल हाउस होल्ड कर रहा है, एक कर रहा है, या एक कंज्यूमर, सिंगल एक कंज्यूमर कर रहा है, उसको हम लोग बोलते हैं इंडिविजुअल डिमांड. तो इंडिविजुअल डिमांड वी हैव ऑलरेडी डिस्कस विद द हेल्प ऑफ द इंडिविजुअल डिमांड स्केड्यूल एंड द डायग्राम. ओके, सो इन टूडेज क्लास वी आर गोइंग टू स्टडी द market demand. What is market demand? Market demand schedule and the market demand diagram. Okay, so let's get started.
राइट। अभी पढ़ते हैं हम लोग मार्केट डिमांड। दैट इज मार्केट मेजर्स और द मार्केट डिमांड। मार्केट मेजर्स, वी हैव ऑलरेडी डिस्कस द इंडिविजुअल मेजर्स इन विच वी हैव डिस्कस द इंडिविजुअल वॉट इज द मीनिंग ऑफ द इंडिविजुअल मेजर्स और द इंडिविजुअल डिमांड। आफ्टर दैट वी हैव स्टडीड विद द हेल्प ऑफ द स्केड्यूल इंडिविजुअल डिमांड स्केड्यूल एंड द इंडिविजुअल डायग्राम। ओके, वी हैव ऑलरेडी डिस्कस। सो नेक्स्ट वी मूव टू द मार्केट मेजर। सो लॉ ऑफ डिमांड स्टेट्स नेगेटिव रिलेशन बिटवीन द प्राइस एंड द क्वांटिटी डिमांडेड ऑफ ए कमोडिटी बाई ऑल कंज्यूमर्स इन अ मार्केट। ठीक है, लॉ ऑफ डिमांड क्या बताता है? लॉ ऑफ डिमांड बताता है कि निगेटिव रिलेशन होता है किसके बीच में, प्राइस ऑफ द एनी कमोडिटी एंड द डिमांड ऑफ द कमोडिटी बाय द ऑल द कंज्यूमर्स इन द मार्केट। मार्केट में जितने भी कंज्यूमर्स हैं, हम एक सिंगल की बात नहीं कर रहे, मार्केट की बात कर रहे हैं। मार्केट में जितने भी कंज्यूमर्स हैं उनकी क्या हो रही है, बाय वो क्या डिमांड कर रहे हैं व्हेन द प्राइस ऑफ द एनी कमोडिटी इज गिवन। सो व्हेन द प्राइस ऑफ द कमोडिटी इज इंक्रीजेस, सो डिमांड ऑफ ऑल दीज कमोडिटीज इज decreases by all the consumers in the market। जितने भी consumers हैं market में, अगर किसी commodity की price increase करी है तो demand क्या होगी commodity की, decrease कर जाएगी। वही अगर price क्या होगी, decrease होगी, तो demand क्या होगी commodity की, increase हो जाएगी by all the consumers in the market। जितने भी consumers हैं market में वो demand क्या करेंगे उस commodity की, increase कर देंगे। right, so other things remaining equal, एज यू ऑलरेडी नो कि जब भी हम इन लोग ये रिलेशन पढ़ रहे हैं तो जितने भी अदर्स फैक्टर हैं लाइक प्राइस ऑफ द रिलेटेड गुड्स, इनकम ऑफ द कंज्यूमर, टेस्ट एंड प्रेफरेंस, एक्सपेक्टेशन, पॉपुलेशन, ऑल दीज फैक्टर्स वी हैव टेकन द कॉन्स्टेंट। वहां पर कोई भी चेंज नहीं होगा, बस जो भी चेंज होगा वो प्राइस और डिमांड में होगा। इसीलिए हम लोग हमेशा वहां पर ले लेते हैं अदर थिंग्स बींग इक्वल। राइट, so it shows the aggregate demand of the all the consumers in the market at a different price। ठीक है, ये क्या show करता है, ये simply show करता है aggregate मतलब होता है total। aggregate demand means the total demand। total demand की बात हम यहाँ पे क्यों कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे demand commodity की सारे consumers कर रहे हैं, पूरी इकोनॉमी जितनी कंज्यूमर्स है वो सारे ही कमोडिटी की डिमांड कर रहे हैं, इसलिए एग्रीगेट डिमांड हो रही है डिफरेंट कमोडिटी की व्हेन द प्राइस आर गिवन। और प्राइस क्या दी हुई है, व्हेन द प्राइस राइजेस डिमांड ऑफ द कमोडिटी फॉल्स, व्हेन द प्राइस डिक्रीजेस डिमांड ऑफ द कमोडिटी राइजेस। ओके, सो हियर वी विल टेक द फंक्शनल रिलेशनशिप। सो सॉरी, वी हैव मार्केट demand, so demand is the function of price of the commodity, price of the related goods, income of the consumer, taste and preference, expectation, here is also we have taken the N and YD, so YD and the last one is S। so I have already told कि जब हम लोग रिलेशन पढ़ेंगे किसके बीच में, प्राइस एंड डिमांड का, तो अदर्स फैक्टर्स रिमेनिंग द कॉन्स्टेंट, सो वी विल टेक ऑल द अदर्स फैक्टर्स कॉन्स्टेंट। ओके, सो प्राइस ऑफ द रिलेटेड गुड्स, इनकम ऑफ द कंज्यूमर, टेस्ट एंड प्रेफरेंस, एक्सपेक्टेशन। सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी डिस्कस वॉट ऑल दीज फैक्टर्स आर हेयर। So there is no change in the price of the related goods, so we will take as the constant, so PR is no change in price of related goods, price of related goods। Okay, so next one is Y, so there is no change in income of the consumer, income of the
consumer. Next one is taste and preference. Next one is taste and preference. So there is no change in taste and preference of consumer. Okay, so next one is there is no change in expectation about the price. No change in expectation about the price. No change in expectation about the price in future. फ्यूचर में भी कोई प्राइस का चेंज होने की कोई एक्सपेक्टेशन नहीं है, हमने यहाँ पे सब कांस्टेंट ले लिया, राइट? सो नेक्स्ट वन इज दैट इज एन. सो देयर इज नो चेंज इन द साइज ऑफ पॉपुलेशन. एन इज हियर शोन एज द पॉपुलेशन. सो नो चेंज इन पॉपुलेशन. पॉपुलेशन में भी कोई चेंज नहीं हो रही, जितनी पहले हमने पॉपुलेशन ली थी वही है. नेक्स्ट वन इज नो चेंज इन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम. इनकम डिस्ट्रीब्यूशन मीन्स कि जो भी हम डिफरेंट फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है. फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन आपको पता है कौन कौन है, लैंड, लेबर, कैपिटल एंड एंटरप्रेन्योर. ठीक है, इन सारे फैक्टर्स का क्या है, कोई भी इनकम में भी कोई भी चेंज नहीं हो रहा. एंड द लास्ट वन इज देयर इज नो चेंज इन सीजंस एंड क्लाइमेट्स. नो चेंज इन seasons and climate. देखिए, ठीक है, समझ में आया, आ रहा होगा थोड़ा थोड़ा सा. यहां पे हमने क्या लिया है, मार्केट डिमांड की बात हम कर रहे हैं. ठीक है, यहां पे हम मार्केट डिमांड की बात कर रहे हैं. मार्केट डिमांड में हमें पता है कि जो भी कंज्यूमर्स हैं, सारे कंज्यूमर मार्केट में क्या हैं, प्रेजेंट हैं. वो अपनी वो डिफरेंट डिफरेंट कॉमोडिटी को परचेज करें. क्यों परचेज करें? बिकॉज फॉर द सेटिस्फाइंग ऑफ हिज और हर वॉन्ट. सॉरी, बिकॉज सबकी क्या है, एक अपनी अपनी नीड है. हमें भी डिफरेंट हम कॉमोडिटी को क्या करते हैं, वॉन्ट करते हैं. क्यों? क्योंकि हमें क्या करना है, अपनी सेटिस्फेक्शन को सेटिस्फाई करना है. जो भी हमारी नीड्स है उनको फुलफिल करना है. ठीक है, तो डिमांड क्या है, हम कॉमोडिटी की डिमांड क्या है, डिमांड किस पर डिपेंड करता है. डिमांड ऑफ द एनी कॉमोडिटी इज टोटली डिपेंड कि इनकम ऑफ द सॉरी प्राइस ऑफ दी दैट गुड्स. इनकम डिमांड ऑफ द एक्स कॉमोडिटी किस पे डिपेंड करता है कि उस एक्स कॉमोडिटी की प्राइस क्या है. प्राइस ऑफ द रिलेटेड गुड, जो भी डिफरेंट रिलेटेड गुड्स हैं उनकी क्या है. इनकम ऑफ द कंज्यूमर, टेस्ट एंड प्रेफरेंस, एक्सपेक्टेशन अबाउट द प्राइस इन फ्यूचर. नेक्स्ट वन इज पॉपुलेशन. वाईडी इज द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम. एंड एस इज शोन हियर दैट इज सीजन एंड द क्लाइमेट, राइट? बट हमने यहाँ पे पढ़ा है लॉ ऑफ डिमांड में कि जब हम दो के बीच में रिलेशन पढ़ रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल प्राइस और डिमांड के बीच में रिलेशन पढ़ रहे हैं, तो हम सारे फैक्टर्स को क्या करते हैं, उस टाइम कांस्टेंट कर देते हैं. क्यों कर देते हैं? बिकॉज उस टाइम अगर हम लोग कांस्टेंट नहीं करेंगे तो एक साथ ही सारे वेरिएबल चेंज हो गए. तो जो ये रिलेशन है, जो हम लोग कह रहे हैं कि देयर इज इनवर्स रिलेशन बिटवीन द प्राइस एंड द क्वांटिटी डिमांडेड, वो क्या हो जाएगा, इनवैलिड हो जाएगा. तो इसको वैलिड प्रूफ करने के लिए हम इन सारे फैक्टर्स को क्या कर दे रहे हैं, कांस्टेंट कर दे रहे हैं कि इनमें कोई भी चेंज नहीं होगा. जो चेंज हो रहा है वो बस प्राइस ऑफ द एक्स कमोडिटी में चेंज हो रहा है और इसके चेंज होने पे डिमांड भी चेंज हो रही है. सिंपल से बात है. इसलिए हम लोग यहाँ पे जब हम लोग मार्केट डिमांड पढ़ रहे हैं या इंडिविजुअल डिमांड पढ़ रहे हैं, तो सारे फैक्टर्स को क्या कर ले रहे हैं, कॉन्स्टेंट कर ले रहे हैं. यहाँ पे भी क्या है, डिमांड इज द फंक्शन ऑफ द प्राइस ऑफ द एनी कमोडिटी एंड द PR is shown here the price of the related goods. So यहाँ पे हमने ले लिया there is no change in the price of the related goods. Price जो भी related goods है उनकी price में कोई change नहीं होगा. Why is the no change in the income of the consumer? Taste and preference, no change in the taste and preference of the consumer. Consumer का taste और preference में भी कोई change नहीं होगा. E is the no change in the expectation about the price in future. Future में price भी कोई भी change नहीं होगा. नेक्स्ट वन इज एन, देयर इज नो चेंज इन द पॉपुलेशन. अगर ये स्टडी कर रहे हैं तो पॉपुलेशन अगर फॉर एग्जांपल 130 करोड़ है, तो
तो 130 करोड़ ही लेके चलेंगे। ऐसा नहीं है कि ये स्टडी करते करते यहाँ पे हम लोग का 136 हो गया। अब जैसे ये 136 हो गया तो ये भी रिलेशन में चेंज हो जाएगा, इसीलिए क्या किया जाता है, इसको भी यहाँ पे हम लोग कॉन्स्टेंट ले लेते हैं, राइट। सो नेक्स्ट वन इज YD, देयर इज नो चेंज इन द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम, इनकम के भी डिस्ट्रीब्यूशन में कोई चेंज नहीं होगा, एंड देयर इज नो चेंज इन द सीजंस एंड द क्लाइमेट, सीजन और क्लाइमेट में भी कोई भी चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो ये सारे फैक्टर्स में कोई भी चेंज नहीं होगा और हम लोग बस रिलेशन किस में पढ़ेंगे, डिमांड इज द फंक्शन ऑफ द प्राइस ऑफ द कमोडिटी और ऑल द अदर्स फैक्टर्स रिमेनिंग द कांस्टेंट, दैट इज सेट्रस वेरिएबल, ओके। सो अभी हम इसमें क्या करते हैं, इस जो लॉ को एक्सप्लेन करते हैं विद द हेल्प ऑफ द स्केड्यूल एंड द डायग्राम, राइट। एक स्केड्यूल बनाएंगे हम, तो इसका स्केड्यूल थोड़ा सा ज्यादा बड़ा होगा क्योंकि मार्केट डिमांड की हम बात कर रहे हैं, तो जब मार्केट डिमांड की बात करेंगे तो उसमें जगह भी ज्यादा लेगा। तो मार्केट डिमांड स्केड्यूल, मार्केट डिमांड स्केड्यूल या शेड्यूल, वट एवर यू प्रोनाउंस इट। सो यहां पे हम ले लेते हैं प्राइस, दैट इज प्राइस किस में दी होगी, रुपीज में दी होगी, पर यूनिट प्राइस। क्वांटिटी डिमांड बाय ए कंज्यूमर, दैट इज यूनिट्स। क्वांटिटी डिमांड बाय बी कंज्यूमर, क्वांटिटी डिमांड बाय सी कंज्यूमर, दीज ऑल आर गिवन इन द यूनिट्स। And last we have taken the market demand. अब ए बी सी जो तीन कंज्यूमर है उनकी हम डिमांड को प्लस कर देंगे। एग्जाम्पल हमने बस तीन ही कर लिया, ऐसे तो इतने सारे हैं कि यहाँ पे कैलकुलेशन ही कभी कंप्लीट नहीं होगा। तो क्वांटिटी डिमांड जो भी हो रहा है, क्वांटिटी डिमांडेड ऑफ ए प्लस क्वांटिटी डिमांडेड ऑफ बी प्लस क्वांटिटी डिमांडेड ऑफ सी, सो इट बिकम्स इक्वल टू द मार्केट डिमांड। हमने यहाँ पे देखिए पूरा इकोनॉमिक्स कैसे अजम्पशन पे बेस्ड है, हमने यहाँ पे अज्यूम कर लिया है कि देर आर ओनली थ्री कंज्यूमर्स इन द मार्केट। इन रियलिटी ये पॉसिबल है, एकदम पॉसिबल नहीं है, बट अब अगर हम इतने सारे को लेके चलेंगे तो हमारी स्टडी तो कभी कंप्लीट ही नहीं हो पाएगी, इसलिए हम यहाँ पे क्या लेके चलते हैं कि देर आर ओनली थ्री कंज्यूमर्स इन द मार्केट, मार्केट में बस थ्री कंज्यूमर्स ही हैं और सारे पता नहीं कहाँ चले गए हैं, इसलिए बस थ्री कंज्यूमर्स हैं। तो यहां पे हम ले लेते हैं प्राइस, दैट इज 10, 20, 30, 40 एंड 50। नेक्स्ट वन इज 86420, 86420, 10 8 6 4 2, 10 8 6 4 2, 12 10 8 6 4 6 4। हम लोग को मार्केट डिमांड निकालना है, तो हम लोग ये तीनों की जो डिमांड ये लोग कर रहे हैं इनको हम लोग सम कर देंगे, सिंपल। देखिए कितना हो गया, ये 10 है, ये 30, ये आपका हो जाएगा 24, ये हो जाएगा 18, 12 एंड 6, राइट। 30 24 18 12 6, राइट। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, ये हमने कर लिया। अब देखिए यहाँ पे आप लोग देखते चलो, प्राइस जब भी प्राइस इंक्रीज हो रही है, प्राइस इंक्रीजेस फ्रॉम 10 20 30 40 50, सो डिमांड क्या हो रही है, क्वांटिटी डिमांड जो हो रही है बाय ए बाय बी बाय सी वो क्या होती जा रही है, वो इंक्रीज कर रही है। जैसे ही प्राइस 10 है, क्वांटिटी डिमांड 8 है बाय ए, ए क्या कर रहा है, जैसे ही प्राइस 10 है तो 8 यूनिट की डिमांड कर रहा है। कोई भी कमोडिटी हम ए कोई भी कमोडिटी ले लेते हैं, अजम्पशन है आपका, आप किसी भी गुड्स जो भी कमोडिटी अवेलेबल है मार्केट में आप कोई भी लेके, एग्जांपल है हमारा, जैसी प्राइस 20 हुई
तो क्वांटिटी डिमांड ए क्या कर रहा है, 6 कर रहा है, 30 हुई तो 4 कर रहा है, 40 हुई तो 2 कर रहा है, जब जैसे ही प्राइस 50 हो गई तो कंज्यूमर उस कमोडिटी की डिमांड ही नहीं कर रहा है, छोड़ दिया उसको, वो कह रहा है कि नहीं मेरे को ये कंज्यूम ही नहीं करना है, बहुत प्राइस इंक्रीज हो गई है। नेक्स्ट क्वांटिटी डिमांड कौन कर रहा है, बाई बी कर रहा है, जैसी इसकी प्राइस 10 है क्वांटिटी डिमांड क्या हो रही है, 10 हो रही है, 20 हुई प्राइस तो क्वांटिटी डिमांड 8 हो रही है, 30 प्राइस 6, 40 प्राइस 4, 50 प्राइस 2। तो ये सारा क्या होता जा रहा है, ये यही शो कर रहा है सिंपल सा कि देयर इज इनवर्स रिलेशन बिटवीन द प्राइस एंड द क्वांटिटी डिमांडेड। सेम थिंग विद आल्सो विद द सी, व्हेन द प्राइस इज 10 क्वांटिटी डिमांडेड इज 12, सो राइट। तो ये क्या शो कर रहा है कि जैसे ही कमोडिटी प्राइस इंक्रीज कर रही है तो जो भी डिमांड हो रही है वो डिक्रीज कर रही है, सो इन देयर इज आल्सो शोइंग द इनवर्स रिलेशन बिटवीन द प्राइस एंड द क्वांटिटी डिमांडेड, राइट। नेक्स्ट है आपका मार्केट डिमांड, दैट इज मार्केट डिमांड क्या होगा, सिंपल जो भी डिमांड हो रही है क्यू डी क्वांटिटी डिमांडेड बाई ए, क्वांटिटी डिमांडेड बाई बी एंड क्वांटिटी डिमांडेड बाई सी, इनको सम करेंगे हम लोग, ड्रॉ कर देंगे। अब आपको क्या करना है, मार्केट डिमांड ये शेड्यूल था, देन मार्केट डिमांड कुछ नहीं है इसमें, सिंपल सा आपको यहाँ पे क्या करना है, एक और प्राइस लेना है एंड द क्वांटिटी डिमांडेड, यहाँ पे आप लोग क्वांटिटी डिमांडेड एंड द प्राइस, प्राइस क्या क्या दी हुई है, 10, 20, 30, 40 एंड 50, राइट। अब इसका गैप थोड़ा सा है तो हम लोग 4 का गैप ले लेते हैं, थर्टी टू, 36, ओके। अभी आप लोग इसको अच्छे से बना सकते हो, राइट। अभी हमको क्या करना है, क्वांटिटी डिमांडेड प्राइस 10 है तो क्वांटिटी डिमांडेड बाय ए इज 8, ठीक। देन प्राइस 20, प्राइस 20, व्हेन द प्राइस इज 20 क्वांटिटी डिमांडेड इज 6, क्वांटिटी डिमांडेड इज 6, 30 then price 4, 40 then price 2 and the 50 then 30, 40 and 50, ठीक है। तो ये हो गया आपका डिमांड कर्व ऑफ ए, ठीक। नेक्स्ट है आपका डिमांड कर्व किसका हो गया, ए का हो गया। नेक्स्ट है आपका 10 और 10, 10 और 10, 20 और 8, 20 और 8, 30 और 6, 30 और 6, 40 और 4, 40 and 4, 50 and 2, 50 and demand of B. Next one is C, 10 or 12, 10 or 12. 20 और 10, 30 और 8, 40 और 6, 4, डिमांड ऑफ सी, राइट। ये बन गया। नेक्स्ट हमें क्या करना है, मार्केट डिमांड बनाना है। व्हेन द प्राइस इज 10 क्वांटिटी डिमांडेड इज 30, व्हेन द प्राइस इज 20 दैट इज 24, 30 is 18, 30 and the price is 30, 18, 40 is 12, 50 is 6, this is your market demand, it will be shown as the, that is market demand or demand of A, B and C, right? ये हो गया आपका तीन कर हमने यहाँ पे शो कर दिया, that is market demand यहाँ पे हो रहा है A, B और C का।
अब यहाँ पे प्राइस डिटरमाइन किस पे होगी, 30 पे प्राइस डिटरमाइन होगी, क्योंकि इस 30 पे ही सारे का क्या हो रहा है प्राइस, इस 30 प्राइस पे सब क्या हो रहा है एक दूसरे के इक्वल हो रहा है, एंड द क्वांटिटी इज दिस, सो इट इज योर क्वांटिटी डिमांडेड एंड द प्राइस, एंड इट इज शोन एज योर क्वांटिटी डिमांड ऑफ द ए, डिमांड ऑफ द बी एंड डिमांड ऑफ द सी एंड मार्केट डिमांड. ओके, सो फ्रॉम दिस वी हैव कंप्लीटेड योर मार्केट डिमांड स्केड्यूल एंड द मार्केट डिमांड कर. ओके, सो इट्स ऑल अबाउट योर टूडेज क्लास. वी विल कंटिन्यू दिस टॉपिक इन द नेक्स्ट क्लास ऑल्सो. ओके, थैंक यू.